लेकिन गुड यार। तो फार यार प्रियंका, अब हमें ऐसे बात करनी पड़ रही है। इट्स सो सैड। कितने दिन हो गए प्रियंका, दिन याद है तुम्हें हमें बाहर गए हुए, बर्पिंग गर्ल्स, गोइंग आउट? महीना हो गया है। 1 महीना हो गया है ना। 1 महीना पहले शायद हम गए होंगे खाने पीने कुछ। लास्ट हमने छोले भटूरे खाया था। Nice. The bhaturas are very like soft. The last time we ate was लास्ट हमारी वो थी। क्या खाया तूने आज? मैं भी अंगूर खा रही हूँ। एंड गेस व्हाट, मैं भी क्या पी रही हूँ, फेवरेट अपनी ड्रिंक। Of course, I don't guess, I know you're having tea. Yes. Of course. Tea is Priyanka's favorite thing in this world. यार लेकिन पता है लॉकडाउन में मैंने पता है कि दिन में बहुत बार चाय पी लेती हूँ मैं अब। चाय पी लेती हूँ दिन में? मुझे तुम बिना लॉकडाउन के भी पी लेती हो दिन में कितने बार? लेकिन I've learned a lot of things how to cook. Like मैं YouTube वीडियो चलाती हूँ, उसको आराम से बैठ के देखती हूँ, उसके बाद मैं जाके सारा अरेंजमेंट करती हूँ, and then I've cooked like a lot of Bengali dishes. मैंने ब्यूलिट दाल आलू पोस्तो, which is basically एक बहुत फेमस लंच डिश होता है। दाल होती है और एक आलू की सब्जी होती है जो पोस्तो यानी पॉपी सीड से बनता है। I've learned how to cook. I'm making my mama proud because मैं तो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं पकाती थी एक्सेप्ट फॉर लाइक मेन नेसेसिटीज। बट आई रियलाइज कि हाँ, मैं अपने आप को बंगाली खाना बना के खिला सकती हूँ। मैंने खुद पता है, तू जानती है मुझे कुकिंग नहीं आती, ठीक है, बारी मोटी थोड़ी बहुत चीजों के अलावा। लेकिन इस लॉकडाउन में मैंने कढ़ी चावल बनाए हैं खुद से, ठीक है, मम्मी बोलती गई और मैं बनाती गई वैसे वैसे। उसके अलावा मैंने चीज पास्ता बनाया है। ये दो चीजें मैंने सीख ली। तो है तुम्हें बोलने के लिए कि मम्मा बोल रही है तुमको कि ये बनाओ वो बनाओ, और तुम बना रही हो इन सुपरविजन। आई एम ऑन माई ओन, ओके। मैं एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ, मैं I'm going haywire with my recipes, but thankfully वो खाने लायक हो जाती है, बहुत डिलीशियस हो जाती है। मैंने चिकन बनाया था जिसको तुझे आलू गोभी पसंद था। शर्म आनी चाहिए तुझे, आलू गोभी पसंद मुझे चिकन के डिश को। इतना यमी चिकन बनाया था मैंने। तूने उसकी फोटो ही मुझे ऐसे क्लिक करके भेजी थी कि मुझे वो आलू गोभी लग रहा था, बट लेटर ऑन आई रियलाइज कि वो चिकन था। सॉरी यार। हाँ, इतना बड़ा लेग पीस बीच में, उसको तुम गोभी समझ गई थी। दिस इज वेरी वो वाली फोटो मारने आई थी, ओके। बट यार मैं तो स्ट्रीट फूड मिस कर रही है। हाँ स्ट्रीट फूड, अरे यार क्या नहीं भल्ला वो मैं ये Shut up, don't tease me यार। We went on this food video जिसमें हम लोग मतलब सिर्फ चाट खाए थे हमने। और चाट, रिमेम्बर, सिर्फ चाट, होली पे सिर्फ चाट और स्नैक्स एंड इंडियन स्ट्रीट फूड। सबसे ज्यादा जो मतलब एकदम टॉप ऑफ द मेरा हमारा शूट था वो था जब हम तेरा ट्रैवल वाला शूट था, ठीक है, बट तू गुजिया खाए जा रही थी और सोचो इतना मीठा खाया था ना हम लोगों ने। 5 6 7 8 तरह की हम लोगों ने टोटल गुजिया खाई थी उस दिन। गुजिया मैं गुजिया ढूंढ रही हूँ पूरी दिल्ली में और गुजिया पे गुजिया खाई जा रही हूँ। एंड तुझे भी पता है कि मैं कितना कम मीठा खाती हूँ, और उस दिन मैंने सिर्फ मीठा खाया था। I miss those days यार, जाके खाना ढूंढना, खाना खाना, ऑफिस में खाना लेके आना, कभी कभी जब लोग हमारे ऊपर चढ़ जाते हैं, जब लोग चढ़ जाते हैं, पर वो बहुत बड़ा टास्क होता है खाना भी।
एग्जैक्टली पता है बैठ के कमेंट करना और बोलना बड़ा इजी होता है कि तुम लोग तो खा के आ जाते हो भाई, उसको ढूंढो पहले दुकान कहाँ पे, फिर बात करो, फिर खाओ, फिर बताओ। बट उस दिन मम्मी से मैं अपनी बोली थी लंच में देना। I'm missing going to Jama Masjid for those delicious kebabs यार, कबाब जो शीरमा तुझे याद है हमने खाए थे। हाँ बहुत टेस्टी थे वो और मुझे वो जो तूने जो रोटी खिलाई थी वहां पे, ठीक है, अल जवाहर पे, मुझे पता भी नहीं था कि उसे बोलते क्या है, तूने मुझे और मैंने वो फर्स्ट टाइम खाई थी। हाँ शीरमाल वो फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ में मैंने खाई थी। चिकन विकन तो खूब खाया है बट वो शीरमाल जो था मैंने फर्स्ट टाइम खाया था। रिजोर्ट में मेरा फर्स्ट टाइम था, लेकिन मैं कह रही हूँ अब देख क्या दिन आ गए हैं, हम ऐसे दूर दूर बैठ के हाथ में ग्रेप्स और चाय लेके अपनी शूट डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन यार ये भी है कि पकाना आ गया अब, तो अब मैं बर्पिंग गर्ल्स में तुमको पका के खिलाऊंगी कुछ। मुझे बाकी की शूट के लिए जिंदा भी रहना है। कितना लेट समझिए लेट है सिग्नल की वजह से वो लेट आया मेरा रिएक्शन, लैग कर रहा है। नेटवर्क का इशू हो रहा है अभी। तो तूने खाना नहीं खाया सुबह से कुछ भी? हाँ मैंने चाय पी ना, एक मेरा अब रेगुलर हो गया है सुबह उठ के मैं थोड़ा सा नींबू डाल के ब्लैक टी बनाती हूँ अपने लिए। यार मैं दूध वाली चाय नहीं पीती हूँ, मैं नींबू डाल के ब्लैक टी पीती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है, टी का एसेंस अच्छा लगता है वो वाला सुबह सुबह, बिकॉज बहुत ज्यादा वर्क प्रेशर भी हो गया है, घर पे रह के बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, विच इज ऑल्सो गुड थिंग। मजा आ रहा है मुझे इन अ वे, बट बहुत थकान हो जाती है बाय द एंड ऑफ द डे, जस्ट कुकिंग एंड कुकिंग एंड कुकिंग एंड कुकिंग, आई एम जस्ट कुकिंग और वर्किंग ऑन कुकिंग। सो या ओके, सो नेक्स्ट यूट्यूबर्स बी अवेयर, हमारी ओहिनी मुखोपाध्याय अब आ रही है अपने यूट्यूब चैनल लेके DIY कुकिंग के साथ। हेलो इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी मत डाल मेरे ऊपर प्लीज। प्लीज मैं प्लीज खाना बना के खा लेती हूँ, मेरे लिए बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो, प्लीज डोंट आस्क मी टू शूट ऑल दैट, ओके, बिकॉज़ दैट विल बी अनदर बोलूंगी। अब मैं हमारी बॉस से बोलूंगी कि ये इसको हम काम अरे यार हर जगह ये वीडियो दिख जाता है तुझे, ये बना दे वो बना दे वीडियो। चैन से सेफ सुरक्षित रहते हैं घर पे, खाना बना के खाते हैं हम। और ये तो बेनिफिट है लॉकडाउन के। तुम ऑर्डर कर रही हो? बट नहीं यार अभी तो जैसे खैर मम्मा बना देती है, मैं बना देती हूँ, ठीक है, खैर मैं तो नहीं बनाती, मम्मा बनाती है मजाक के, पर हम लोग ऑर्डर नहीं करते कुछ भी बाहर से। मेरी मम्मी को डर है, मेरी मम्मी का ये कहना है कि मतलब ठीक है आप क्यों रिस्क ले रहे हो जब आप कर सकते हो खुद से कुछ। खैर मेरी मम्मी तो इतनी ज्यादा प्रिकॉशंस ले रही है कि हमें छत पे भी बिना मास्क के जाने नहीं देती। कोरोना मारे ना मारे, मम्मी का ये मुझे जरूर मार देगा। I know. मैं भी दिन में 2 बार वीडियो कॉल करती हूँ, मैं भी दिन में घर में 2 बार वीडियो कॉल कर रही हूँ और वो लोग हर बार वीडियो कॉल शुरू होते ही और एंड होते ही यही बोलते हैं सीन बाहर मत निकलना। पेरेंट्स आर पेरेंट्स, उन्हें कोई नहीं समझा। क्या बोल रही थी? कुछ खाने के बारे में बोल रही थी? हाँ मैं खाने के बारे में ये बोल रही थी कि जब सबसे इजी पता है क्या है जो ढेर सारा होना चाहिए लोगों के घर पे? अंडा। नवरात्र चल रहे हैं, आज ही खत्म हुए हैं। अंडा? अच्छा नवरात्र, ओके फाइन, सॉरी 9 days गाइस। अब तो खत्म हो गए, अब तो खा सकते हैं। बहुत सारा अंडा रखिए घर पे, बिकॉज अंडा इज द मोस्ट वर्सेटाइल थिंग। कुछ भी बना दीजिए आप अंडा से, अंडा कैन एक्चुअली मेक योर डिश गो प्योर, लाइक एकदम ऊपर ले जाएगा। कुछ भी भुर्जी, स्क्रैम्बल एग, फ्राइड एग, एग बेक कर सकते हो आप एग के साथ। तो एग इज लाइक छोटू एक एग फ्राई लेकर आना। साउंडिंग लेती तू, साउंड ही ऐसे कर रही है, अंडा भुर्जी, अंडा ये, अंडा वो। I finished all the grapes. अच्छा मैं अभी इतना लाउड बोल रही हूँ, मेरा भाई बोल रहा है कि तू पागल तो नहीं हो गई है, उसे ये नहीं पता कि हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं बर्पिंग गर्ल्स के लिए। देख
क्या क्या करना पड़ रहा है? क्या क्या करना पड़ रहा है यार? I'm dying to meet you, go out, have food, यार delicious food. I just hope all this ends well. I hope India is safe, gets out of the lockdown safe, और सब सही रहे और हम लोग जल्दी मिले, खाना खाएं ढेर सारा, bopping girls meeting again, going on food trip. I just ये hope it बॉपिंग happens. का बेस्ट वीडियो है जो हम ऐसे टेक्नोलॉजी की मदद से दूर दूर होकर कर रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी की मदद से हम लोग बहुत दूर से भी एक दूसरे को देख पा रहे हैं, प्लीज मजाक उड़ा रहे हैं। दूर है फिर भी पास है। And Priyanka added some extra dollop of cheese on this entire dish of our video call. Thanks for that cheese, Priyanka. It's taking time to go down my throat. हो गया, बस ज्यादा हो गया अब, ठीक है? अच्छा, हो गया। चलो प्रियंका, I'll see you, we'll meet और हम खाएंगे बहुत सारा खाना और हमारी पुरानी यादों को ताजा करेंगे पुरानी यादें हमारी, वो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं ये वाला बर्पिंग गर्ल्स के साथ। इसमें हमने सारी यादें हमारी याद कर ली है, बट स्टिल यार आई मिस यू प्रियंका, एंड वी मिस फूड, लाइक गोइंग आउट। अच्छा, तू जाते जाते मुझे ये बता कि जब लॉकडाउन खुल जाएगा, सब कुछ सॉर्ट हो जाएगा, बाहर जाके स्ट्रीट फूड में क्या डिश खाना पसंद करेगी? I'll have a lot of गोलगप्पा। अब बहुत ज्यादा बिंज करने वाली गोलगप्पा। सेम वो सैटिस्फाई कर सकता है अच्छी तरह से कि हम बाहर है खुले में और ऐसी एकदम खुले रास्ते की खाना खा रहे हैं हम लोग, वो सैटिस्फाई कर सकता है मुझे। लेकिन वो भी मुझे लगता है थोड़े टाइम बाद ही होगा, क्योंकि अभी हम लोगों को सेफ्टी के साथ ही बाहर जाना चाहिए। Like even after the lockdown, we must be like careful about things. तो इसलिए जब भी वो टाइम आएगा, पता नहीं कब, पता नहीं यार कब, बट होपफुली जल्दी आए, सब कुछ ठीक हो जाए, हम लोग बाहर जा सके। अभी सब सन्नाटा है। तेरी चाय खत्म है? यस, तेरे ग्रेप्स भी खत्म हो गए। डन, ओके, चाय भी डन। I'll see you then. Since we are done with the food, जो हम मैनेज कर पाए, हमारा खाना खत्म, गाइस हमारा खाना खत्म हो गया है। वी हैड अ लॉट ऑफ फन हियर। आई होप आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा। इफ यू लाइक दिस वीडियो, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, कमेंट डाउन बिलो एंड स्टे एट होम। ठीक था? stay at home guys, stay safe, अपने आप को हेल्दी रखिए, हाथ धोइए। धोते जाओ। और मैं बहुत सारा खाना खाइए, खुद का पकाया हुआ, क्रिएटिव हो जाइए, खाना बनाने की कोशिश करिए सब लोग, क्योंकि मैं भी कर रही हूँ, बहुत सारा खाना बना के खुद ही खा जाती हूँ। तो यस, हेल्प योरसेल्फ। ओके, बाय। ABP न्यूज आपको रखे आगे।